हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। मेरा नाम है रुखसार। आज मैं आपको बताऊंगी पेपर बोट की प्यारी सी बात। चलो करते हैं शुरुआत। ये पेपर बोट नहीं तैरती है पानी में। आओ पता करें क्या सच है इसकी कहानी में। जैसे नहीं बनती है हमारी 2 मिनट में मैगी, बिकॉज ऑफ दैट मैं हो गई हूँ बैडी से सैडी। लेकिन मैं आपको आपके सामने नहीं पी के बताऊं क्योंकि नजर होती है सच्ची एंड आई एम छोटी सी बच्ची। मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले मिनी व्लॉग में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।